घुमानेड़ा बस डिपो, दिल्ली। भ्रष्ट अधिकारियों से कहना चाहूंगा, ईमानदारी का कभी कभी तो परिचय दे दिया करो। डिपो के गेट पर ही शीशा निकलकर गिर गया। यदि यह हादसा बाहर होता, रेड लाइट पर कहीं चौराहे पर होता, तो ड्राइवर का नुकसान बता देते और उसके पैसे काट लिए जाते। यह शीशा चिपकाने का जो फिक्सिट होता है, यह लो क्वालिटी का है, बिल्कुल लो क्वालिटी का। तभी तो शीशे जरा से झटके से ही निकल कर पड़ जाते हैं और ड्राइवर का नुकसान हो जाता है। कभी शीशा निकल रहा है, कभी टायर के नट निकल रहे हैं, कभी टायर निकल रहा है, कभी ब्रेक फेल, कभी स्टेयरिंग फेल, पता नहीं क्या क्या होता है।